बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो आप देख सकते हैं ये कि चंद देर कबल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मौसम काफ़ी ख़राब था, बारिश लगी हुई थी, और अभी ये देख सकते कि अभी वापस धूप निकल गई है। एंड इसलिए कहते हैं कि कश्मीर जन्नत नज़ीर है, क्योंकि कश्मीर के मौसम का बिल्कुल नहीं पता चलता है कि कश्मीर का मौसम कब चेंज होता है, कितनी देर बाद चेंज होता है। इस चीज़ के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती है किसी के पास। तो अच्छा मौसम है फ़िल वक्त अच्छा मौसम है। और जो दिन को गर्मी थी, गर्मी का ज़ोर टूट गया और ये जो पत्ते थे सर सब्ज़ हो गए हैं, ये देख सकते हैं। और जितने भी देखने वाले नाज़रीन हैं उन तमाम को उम्मीद करते हैं कि आपका हाल चाल अच्छा होगा, अच्छे होंगे, आप खैर वाफियत के साथ होंगे। तो ज़िंदगी कैसी चल रही है तमाम देखने वालों की। अच्छा, तो ये जो बहुत अच्छा काम चल रहा है। एंड देन इधर हमने एक डॉग रखा हुआ है। एंड दिस डॉग बड़ा अच्छा कुत्ता है, वफ़ादार कुत्ता है। और मज़ीद ये कि मौसम अच्छा है, नाइस। अच्छा, हमारे जो दोस्त देख रहे हैं इनसे मेरा एक क्वेश्चन है कि आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने आज़ाद कश्मीर को विज़िट किया हुआ है, जो आज़ाद कश्मीर में आए हुए हैं। तो जो दोस्त हमारे कश्मीर में आए हैं, तो उनसे हमारा सिंपली एक छोटा सा क्वेश्चन है कि आप कश्मीर आए थे, तो आपको कश्मीर हमारा कैसा लगा है? कश्मीर आपको हमारा पसंद है? कश्मीर का मौसम, कश्मीर की हवाएं, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होंगी। और अच्छा,